गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई मीनू माथुर विथ ऑल ऑफ यू फ्रॉम डीएवी पब्लिक स्कूल सीकर। तो आज हम पढ़ेंगे सब्जेक्ट इंग्लिश, क्लास है यूकेजी, चैप्टर 7 साउंड ऑफ ए आर एंड आई जी एच। तो इसमें पढ़ेंगे साउंड ऑफ ए आर और आई जी एच वाली साउंड पढ़ेंगे हम। तो देखो सबसे पहले पढ़ते हैं ए आर। तो ए आर लिखते हैं तो इसका मतलब क्या होता है, ए आर होता है बच्चों, ए आर, ठीक है। ए और आर लिखा हुआ है तो ये आर है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बी ए आर, तो ये क्या हो जाएगा, बी ए आर बार, बी ए आर बार। और देखो सी ए आर कार, सी ए आर कार। और देखो टी ए आर टार, एफ ए आर फार, एफ ए आर फार। और देखो जे ए आर जार, जे ए आर जार। अब देखो अब इसमें ऐड करते हैं, जैसे बी ए आर है, हम इसमें के और ऐड कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, बी ए आर के, ए आर तो है इसमें, तो ये हो जाएगा बी ए आर के बार्क, है ना। सी ए आर, यदि इसमें टी ऐड कर दें तो ये कार से क्या बन जाएगा, कार्ट, कार से कार्ट बन जाएगा ये। अब देखो एम ए आर क्या होता है, मार, ठीक है। अब हम इसमें एम ए आर से टी ऐड कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, एम ए आर टी। और देखो डब्ल्यू ए आर क्या होता है, वार, डब्ल्यू ए आर वार। अब इसमें हम ऐड कर देते हैं डब्ल्यू ए आर एम, तो ये क्या हो गया, वॉर्म, डब्ल्यू ए आर एम वॉर्म। अब देखो डी ए आर डार, ठीक है। अब इसमें ऐड कर देंगे डी ए आर टी, तो ये हो गया डार्ट। और देखो एस टी ए आर स्टार, एस टी ए आर स्टार, है ना, टी ए आर टार, इसमें एस ऐड कर दिया तो स्टार। और देखो एस टी ए आर में टी और ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा स्टार टू, क्या हो जाएगा, स्टार्ट। देखो ये टार है, टी ए आर टार, इसमें एस ऐड कर दिए तो एस टी ए आर स्टार, और एस टी ए आर में टी और ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा स्टार्ट। और देखो पी ए आर क्या होता है, पार, पी ए आर पार। अब इसमें ऐड कर देते हैं पी ए आर के, तो ये क्या हो गया, पार्क, पी ए आर के पार्क। और देखो एफ ए आर फार, ये हम पहले भी देख चुके हैं, एफ ए आर फार, ठीक है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एफ ए आर में एम और ऐड कर दो तो ये क्या हो जाएगा, एफ ए आर एम फॉर्म, एफ ए आर एम फॉर्म। और देखो सी एच ए आर क्या हो जाएगा, सी एच ए आर चार। अब हम ऐड करते हैं इसमें सी एच ए आर टी, सी एच ए आर टी क्या हो गया, चार्ट, सी एच ए आर टी चार्ट। और देखो बी ए आर, अब देखो इसको रिपीट करते हैं, ए आर मतलब आर। अब हमने इसमें ऐड किया है बी ए आर, तो बी ए आर क्या हो गया, बार, बी ए आर बार। और देखो सी ए आर कार, टी ए आर टार, एफ ए आर फार।
JAR जार। अब देखो BARK, तो ये क्या हो गया? बार्क। BAR से BARK, बी क्या बन गया? बार्क बन गया। CAR में CART ऐड किया है तो क्या बन गया? कार्ट बन गया, है ना। MAR मार है, अब इसमें MART ऐड कर दिया तो क्या बन गया? मार्ट बन गया। WAR वॉर, वॉर में हमने ऐड कर दिया WARM तो ये क्या बन गया? वॉर्म। DAR डार, DART डार्ट। अब देखो DARK यदि हम लिखें DARK तो ये क्या बन जाएगा? डार्क बन जाएगा। STAR स्टार, तो ये आपने देखा था STAR में T ऐड कर दिया तो क्या बन गया? स्टार। PAR पार, PARK पार्क, FARM फॉर्म, CHAR चार, और CHAR में T ऐड कर दिया तो क्या बन गया? CHART चार्ट। अब देखो साउंड ऑफ AR जो है इसमें आपको दिखाते हैं कुछ पिक्चर्स। PARK पार्क, देखो ये पार्क है, जानते हो आप पार्क, ठीक है। पार्क में आप क्या करने जाते हो? वॉक करने जाते हो, एक्सरसाइज करने जाते हो, ये है पार्क। अब देखो ये है चार्ट जो आपके क्लासरूम में लगे हुए होते हैं, CHART, ये है चार्ट का पिक्चर। अब देखो ये है कार्ट, है ना, इसमें कौन चला रहा है? इसको हॉर्स चला रहा है, CART कार्ट, ठीक है। ये जो इसके पीछे गाड़ी लगी हुई है हॉर्स के पीछे, ये क्या कहलाती है? गाड़ी। कार्ट मीन्स ये जो गाड़ी होती है ये क्या कहलाती है? कार्ट। तो आपको ये AR वाले जो साउंड वाले वर्ड है ये आपको पढ़ने आ गए होंगे। अब देखो AR वाले वर्ड्स पढ़ने आ गए। अब देखेंगे IGH साउंड वाले वर्ड। IGH जो है वो उसको बोला जाता है आई से, ठीक है। अब देखो जैसे कि FIGHT, FIGH, अब इसमें आ गया IGH और यह है T, तो इसको किस तरह से पढ़ेंगे? FIGHT फाइट, FIGHT फाइट। और देखो LIGH, इसमें भी आ गया IGH T, FIGHT फाइट तो LIGHT लाइट। और देखो RIGHT राइट। और देखो SIGHT साइट, RIGHT राइट, SIGHT साइट। और देखो MIGHT माइट। और देखो TI, अब TIGHT लिखा हुआ है तो हमें क्या बोलेंगे? टाइट। NIGHT यदि है तो वो हो जाएगा नाइट। और देखो HE है ना, HE लगाकर IGHT, तो इसमें भी IGH आया है तो ये हो गया हाइट। इसकी स्पेलिंग क्या होती है? HEIGHT, तो ये हो गया फाइट, राइट, लाइट, साइड, माइट, टाइट, नाइट, हाइट। और देखो देखो ब्राइट, BRIGHT, तो ये हो गया ब्राइट, इसमें आ गया IGH, BRIGHT ब्राइट। तो ये हैं IGH वाले जो वर्ड्स होते हैं। अब देखो इसमें एक सेंटेंस देखते हैं। द सन इज ब्राइट, सन कैसा है? ब्राइट मतलब चमकीला, सन इज ब्राइट। और है
हम बोलते हैं कि लाइट जला दो, तो इसे क्या बोलते हैं? SWITCH। ये होता है स्विच ऑन। स्विच ऑन द लाइट। आपको क्या करना है? लाइट जलाने को कहा गया है। स्विच ऑन मतलब जलाना और स्विच ऑफ मतलब बंद करना। जब हम लाइट जलाते हैं तो स्विच को ऑन करना पड़ता है, और जब हम लाइट को बंद करते हैं तो स्विच को क्या करना पड़ता है? ऑफ करना पड़ता है। लेट्स रिपीट। देखो, FIGST फाइट, LIGST लाइट, RIGST राइट, SIGST साइट, MIGST माइट, TIGST टाइट, NIGST नाइट, HEIGST नाइट हाइट, BIGST हो गया ब्राइट। अब देखो सेंटेंस, द सन इज ब्राइट और स्विच ऑन द लाइट। अब देखो कुछ पिक्चर्स। देखो आपको दिख रही है सन की पिक्चर। यू कैन सी द पिक्चर ऑफ सन। द सन इज ब्राइट लिखा हुआ है ना, ये है सन। हम देखते हो ना, आप कब उगता है? इन द मॉर्निंग उगता है या इन द नाइट उगता है सूरज? कब उगता है? इन द मॉर्निंग, डे टाइम उगता है। और ये है स्विच ऑन द लाइट। ये गर्ल है, क्या कर रही है? स्विच ऑन द लाइट कर रही है ये। तो ये आपने देखे पिक्चर्स, आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे AR और IGH वर्ड्स। तो स्टूडेंट्स, आपको साउंड ऑफ AR और IGH जो आज पढ़ाई है वो अच्छे से समझ में आ गई होगी। आपको इन्हें अपनी नोटबुक में नोट करना है, रीड एंड क्लीन राइटिंग में, और इन्हें क्या करना है? प्रैक्टिस करनी है इनकी रीड करने की। एंड इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम देन यू कैन सेंड मैसेज और कॉल ऑन स्कूल व्हाट्सएप नंबर। थैंक यू।